का एकमात्र ऐसा पक्षी जिसके गर्दन और इरादे दोनों काफी मजबूत होते हैं, जिससे यह सख्त से सख्त पेड़ में भी छेद कर डालता है। दरअसल इसका नाम ब्लैकवुड पिकर है, जो अपना घर बनाने के लिए जी जान लगा देता है। ये पेड़ों पर इतने जोर जोर से चोंच मारता है कि इसके गर्दन और दिमाग पर 1200 जी का शॉक पड़ता है, जो इंसानों के लिए जानलेवा साबित हो सकता है। लगभग 1 मिनट में 100 से 130 बार ये अपनी चोंच को पेड़ पर मारता है, फिर भी इसे कुछ फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इसकी चोंच एक ड्रिल मशीन और गर्दन स्प्रिंग की तरह काम करती है, जिससे पेड़ों में छेद करना इसके लिए एकदम आसान हो जाता है। पेड़ में घर बनाने के बाद यह अपने पार्टनर को उसमें रखता है, अपने बच्चों की देखभाल करता है और उनके लिए खाना भी लाता है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें।